आपका भी गियर 6 से 7 पे शिफ्ट नहीं हो रहा है, साउंड आ रहा है शिफ्ट करने के टाइम पे, आपको इजीली करने का है, दे सकते, शिफ्ट नहीं हो रहा है, साउंड आ रहा है। इसके लिए इधर 2 स्क्रू मिल जाएगा, एक स्क्रू के सामने एल लिखा होगा, एक स्क्रू के सामने एच, तो एल वाला को थोड़ा सा ढीला कर देना है, लूज। इस तरह से इसको लूज करने के बाद कुछ भी साउंड आ रहा है, थोड़ा और लूज कर दे ऐसे। ये 1 को गया, देखिए 1 को आ गया।